खांसी आ रही है, लेकिन ना एक्सरे में कुछ है, ना दवा का असर आ रहा है। कहीं आपकी खांसी दिमाग से तो नहीं आ रही है? ये हो सकता है फंक्शनल कफ, इसे साइकोजेनिक कफ भी कहते हैं। जब शरीर और फेफड़े पूरी तरह से नॉर्मल होते हैं, लेकिन कुछ मनोरोग समस्याओं की वजह से खांसी रुकती ही नहीं। ये खांसी अक्सर स्ट्रेस, एंजाइटी और इमोशनल टेंशन के कारण होती है। बच्चों में भी देखी जा सकती है, स्कूल की टेंशन के कारण या अटेंशन पाने के लिए। इसमें गला साफ करना और एक विशेष प्रकार की खरखराहट की आवाज बार बार निकालने जैसे लक्षण हो सकते हैं। पर सारी जांचें नॉर्मल होती हैं, फेफड़े और सांस की नलियां पूरी तरह से ठीक होती हैं। दिक्कत शरीर में नहीं, व्यक्ति के मन में है। लेकिन घबराइए नहीं, एक अच्छे मनोरोग विशेषज्ञ से परामर्श लें, इस दिक्कत को पूरी तरह से ठीक किया जा सकता है।